वेलकम बैक टू टीजीए द गेमर एस। आज फिर से हम खेलेंगे वर्ल्ड ऑफ रोबोट्स। हमें लेवल 6 तक पहुंचना है, उसके लिए हमें अभी चाहिए और 3000। वेपन्स अच्छे हैं पर लोग एडवांस हो जाते हैं ना, उसमें बहुत अच्छे हैं। 3 प्लेयर हैं। लेट्स ट्राई दिस रोबोट। इसमें ये नीचे से ओपन है, उसके ऊपर से आप जा सकते हो लेकिन कैप्चर नहीं कर सकते। अगर आप इसके ऊपर चले गए तो आप कैप्चर नहीं कर पाओगे ये को। वो मेरी किल चुरा ली उसने। जो भी था मेरे टीममेट, उसने मेरी किल चुरा ली है। वो ये चिपक गया है क्या? चलो चलो चलो। वहाँ पे वो भी कैप्चर कर रहा है, उसको सपोर्ट की ज़रूरत है नहीं है। वाह, तू यहाँ पे ही खड़ा रहे, मुझे कवर देना, ठीक है? मैं यहाँ से जाता हूँ, सी को कवर कर देता हूँ। हाँ सही है, लटकाओ लटकाओ लटकाओ, उसको लटकाओ। गुड जॉब टीम्स, गुड जॉब। टीम बहुत अच्छे से खेल रही है। अगर ये इंटर कनेक्ट होता ना कि मैं जो बोलूँ वो मेरी टीम सुन सकती और वो सब, तो और मज़ा आ जाता। आई थिंक उन लोगों को ये इम्प्रूव करना चाहिए। तो क्या है कि और बढ़िया बढ़िया से सब लोग खेल सकते हैं कोऑर्डिनेट करके। डोंट वरी माय डियर फ्रेंड, मैं आ रहा हूँ। ये खाली कैप्चर हो जाए उसकी ही देर है। लटकाओ, अभी उसको लटका दिया है वहाँ पे। हम्म। यस, गुड वन। आया, दोबारा दोबारा खेलेंगे हम। अच्छा, वो तो बॉम्ब के साथ खेल रहा है। हाँ, ऐसी उलझी गया। बहुत अच्छे से खेला पहला राउंड। उन्होंने एक भी पॉइंट कैप्चर नहीं किया था, हमने कर लिए थे तीनों तीन। अच्छा है, टीम अच्छा खेल रही है, सही है। चलो एक और राउंड खेलते हैं। मैं सोच रहा हूँ कि इसमें जो ये वेपन है ना, नहीं चलो रहने देते हैं। इसमें क्या कुछ उसका टाइम ही नहीं आया अभी तक। इस इसका है ना, इसकी रेंज कम है, 190 मीटर्स है, तो उसके लिए हमें उनके पास जाना पड़ता है। ड्यूरेशन 2 सेकंड्स ही है ओनली। और शील्ड देते हैं, एनिमी अटैक करता है तो वो नहीं आता। ओके लेट्स सी, अभी इसे ट्राई करते हैं। इससे क्या है कि हम पॉइंट्स बहुत ज़्यादा कैप्चर नहीं कर पाएंगे, लेकिन हमारी जो टीम होती है ना, उसको हम आसानी से रिपेयर कर सकते हैं।
मीन्स कि उनकी हेल्थ को रिस्टोर कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास जो ऊपर 2 है ना, उससे हम हेल्थ रिकवर कर सकते हैं। चल हाँ, लेट्स सी। हाँ बस बस, जा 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 जा। अगर तुझे कुछ भी हुआ तो मैं हूँ, डोंट वरी, तेरे पीछे। हाँ ठीक है, चल आजा आजा, वापिस आजा। अरे यार ये सुन नहीं रहे गाना। पड़ेगी मार, पड़ेगी मार, खानी पड़ेगी मार, मार खानी पड़ेगी। ये मुझे आसानी से मार सकते हैं क्योंकि मेरी रेंज नहीं है, उसको भी पता है। पर मैं क्या करूँगा, मैं ट्राई करूँगा कि बी को कैप्चर कर लूँ। चलो ठीक है, नहीं कर पाए हम, कोई दिक्कत की बात नहीं। बाय बाय, अभी आ जा तू। बाय बाय, अभी आ जाओ तू, अभी आ जा तू। हाँ तू भी आ जा, आजा आजा, आजा आजा। कोई बात नहीं भाई, कोई बात नहीं। अभी कहाँ जाएगा? अभी कहाँ जाएगा? मार तो पड़ेगा तुझे, तबीयत से मार पड़ेगा। बाय बाय, बाय बाय, बाय बाय, बाय बाय। तू कुछ भी मार, कहीं पे भी मार, आई डोंट केयर। बाय बाय। ले अभी तू भी खा, तू भी खा। बाय बाय। वहाँ पे जाने की ही ज़रूरत नहीं थी, वो वहाँ पे क्यों चला गया सामने। बाय बाय, बाय बाय। बाय बाय। I don't care, dude. I don't care. हाँ लेट्स सी, वो लोग ट्राई कर रहे हैं। अभी हम जाके बी को वापिस से कैप्चर कर लेते हैं, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो पॉसिबल है कि हम जीत जाए। दैट्स द रीज़न कि हमने सी को कैप्चर कर लिया, क्योंकि वो पॉइंट में आगे ना चला जाए, क्योंकि वो ऑलरेडी है ना, वो कैप्चर करने के लिए ट्राई कर रहे हैं। हाँ
इसको बहुत पिल वो है, खुजली है। हाँ, तो बी को जाके कैप्चर करना है मुझे। हाँ हाँ, मारो मारो मारो, मार दो उसको। हाँ, मारो मारो। लेट्स सी क्या कर सकते हैं हम इसमें गाइस। टीम अच्छे से कोऑर्डिनेट से खेल रही है। उनका एक ही बंदा है जो बार बार आता है, पॉइंट कैप्चर करके चला जाता है। बाकी सब लोग ऐसे ही खेल रहे हैं। वो जो पीछे जा रहा है ना, ये वाला बंदा XCR Rigo Zero, I don't know the proper pronunciation. If it's not that, please. यस, गया जो है वो पहुंच गया ना वहाँ पे। बस उसको ही है एक, पर उसको पड़ने वाली है अभी तगड़ी वाली। बस एक वही बंदा है जो बार बार जाता है, हाँ करके आ जाता है। फिर से हम जीत गए, ये राउंड भी हम जीत गए। अच्छा खेला। देखा वो बंदा था ना, ये बंदा, इसने 4 बार कैप्चर किया पॉइंट। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू अवर चैनल। हम जल्द ही फेसबुक और इंस्टा में शॉर्ट रील लेके आ रहे हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इस वीडियो का लाइक का टारगेट है 5000। आपने यहाँ तक वीडियो देखी है तो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू अवर चैनल। थैंक यू सो मच गाइस।